तो अरे कहना क्या स्टार्ट करते चाहते हैं। हो? फर्स्ट साउंड। अभी मजा आएगा ना। अरे इसे क्या बोलते हैं? क्या आपको पता है ये साउंड किसकी है? ये नहीं एक वो है जब बच्चों को नहीं आते हाँ, क्या कहते हैं, क्या कहते हैं? क्या बोलते हैं, यही नहीं याद आ रहा क्या बोलते हैं गाइस। बहुत मारे दोस्तों, ये अजीब अजीब चीजें लेके आ रही है। ओके देन। लेकिन एक सेकंड। गाइस ये चिल्लर है। चिल्लर नहीं, सिक्के हैं। हाँ तो उसे चिल्लर ही बोलते हैं गाइस। गाइस कांच टूट गया गाइस। Few moments दिल टूट गया है, कांच भी टूट गया है। ओके लास्ट। सॉरी। प्रैंक हो गया। गाइस या तो बेबी खुश है या तो रो रहा है। हाँ बताओ। रो रहा है रो रहा है रो रहा है।